फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल घरेलू नुस्खे फॉर यू। सर्दी के मौसम में खांसी जुखाम सभी को हो ही जाता है। जिन लोगों का इम्यून सिस्टम वीक होता है उन्हें बार बार सर्दी लगने और खांसी जैसी बीमारियों को फेस करना पड़ता है। सर्दी खांसी होने पर गले में दर्द, बंद नाक, बदन दर्द जैसी प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि कैसे पुरानी से पुरानी खांसी को दूर किया जा सकता है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगी कि अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए ताकि आपको आगे आने वाली वीडियो की अपडेट्स मिलती रहें। तो फ्रेंड्स, आइए जानते हैं कुछ आसान घरेलू उपाय पुरानी से पुरानी खांसी को दूर करने के। नंबर 1/4 स्पून हल्दी पाउडर को दूध में मिलाकर बॉईल कर लीजिए, फिर रात को सोते समय ले लीजिए। ऐसा कुछ दिनों तक लगातार करने पर सर्दी जुखाम व खांसी से छुटकारा मिलता है। नंबर 2, अदरक के रस और तुलसी के रस को मिलाकर हल्का गर्म कर लीजिए, फिर इसमें थोड़ा शहद मिलाकर दिन में 3-4 बार ले लीजिए। ध्यान रखें, शहद डालकर कभी भी गर्म नहीं करना चाहिए, बल्कि रस को गर्म करके फिर इसमें शहद मिलाना चाहिए। इससे भी सर्दी खांसी जुखाम दूर भागता है। नंबर 3, अदरक 1/4 स्पून हल्दी पाउडर, 3 से 4 तुलसी की पत्तियां, 2-3 काली मिर्च, 2-3 लौंग, 1/4 स्पून दालचीनी को पानी डालकर पीस लीजिए। इस प्रकार बने हुए पेस्ट को 1 गिलास पानी में डालकर उबाल लीजिए और इसका सेवन कीजिए। ऐसा 2-3 बार करने पर ही इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्ग बनता है और सर्दी खांसी जुखाम से छुटकारा मिलता है। फ्रेंड्स, जितनी भी वस्तुएं हमने यूज़ की हैं ये सभी एंटीबायोटिक हैं और इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग बनाती हैं। अगर आपको मेरे द्वारा दी गई यह जानकारी थोड़ी सी भी बेनिफिशियल लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई यूट्यूब चैनल एंड बाय बाय।